Very good morning to all of you. So we are going to start with the revision of squares and square roots. That is chapter number 6 of your book. So we started with the definition that what is a square number. Square number is that number which can be written as product of the numbers in pairs. For example, I'm having number 4, I can write it in the pair 2 into 2. I'm having say 81, I can write it again in pair like 3 into 3 into 3. So if y is a number such that y square is equal to x, y is a number such that y square is equal to x, y ka square jo hai wo x ke equal hai, then y is equal to square root of x. These both are inverse function of each other. That means agar 16 ka square 4 hai, to, sorry, 4 ka square 16 hai, to 16 ka square root 4 hoga. When square shifts on another side, it becomes square root. Jab square dusri side pe shift karta hai, to wo square root ban jata hai. For example, this is 4 square is equal to 16. So 4 is equal to square root of 16. Right? When square shifts on another side, it becomes a square root. Ye square root ban jata. So then we have shifted. So for example, if we are, I'm writing the 25 square is equal to 625. Square shifts on another side, square root. ये इसका स्क्वायर है, ये इसका स्क्वायर है और ये इसका स्क्वायर रूट है. दे आर इनवर्स फंक्शन ऑफ ईच अदर. देन वी हैव डन that the numbers which are having 1, 4, 5, 6, 9, 0, even they are perfect square number. Either I'm saying square number or I'm saying perfect square number, one of the same thing. That means those numbers jinko hum prime factorize kare aur unke unki jo prime factorization mein numbers occur ho rahe hai, they occur in pair, then we say they are the perfect square number. So this number ke end mein 1 hai, jaise ki 121, 4 hai जैसे कि 64, 5 है जैसे कि 625, 6 है, 9 है 729. They all are the perfect square numbers. Zero के साथ मैंने लिखा even. That means if number is ending not only with zero but even number of zeros. Number के end में even number of zeros है. 2, 4, 6. Then we say that the number is perfect square, right? हमने लिखा था 0, 1, 4, 5, 6 and 9. बचा क्या? 2, 7, 8. So the numbers which are left are 2, 3. We have 2, 3, 7, 8. So the numbers which are ending with the digit 2, 3, 7, 8. We can't say that they are not a perfect square number. They may be, they may or may not be perfect square. वो हो भी सकते हैं
और नहीं भी हो सकते। Then we did the property. That square of odd number is odd and square of even number is even. Square of odd number is always odd. 5 ka square 25. Square of even number 8 ka square 64. Square of even number is always even. And square of odd number is always odd, right? This property we have done. Then we have done between the square of two consecutive numbers. Square of two consecutive numbers. There lies 2n non-perfect square numbers or natural numbers. What we mean to say that अगर हमारे पास दो कंजेक्टिव नंबर्स का स्क्वायर है, suppose कंजेक्टिव नंबर्स means if I'm taking 9, other I have to take it up 8. If I'm taking 10, then another number I should think about 11. If I'm taking 12, another number I should think about 13. अगर मैं दो नंबर्स का स्क्वायर लूँ, 13 स्क्वायर and 14 स्क्वायर, and I'm asking you that how many non-perfect square numbers? पेपर में दो वर्ड्स यूज हो सकते हैं, या वो कहे नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर। एवरी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर, अगर हम अपने रियल नंबर्स में बात करें, हमने पॉजिटिव स्क्वायर रूट्स की बात कर रहे हैं, तो एवरी रियल नंबर हम यहाँ पे पॉजिटिव लेंगे नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर को, तो वो नेचुरल नंबर हो जाएगा। आपके पास पेपर में पूछा जा सकता है कितने नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, ये भी पूछा जा सकता है कितने नेचुरल नंबर है, दोनों एक ही बात होगी। बिटवीन 13 स्क्वायर एंड 14 स्क्वायर अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला, बिटवीन एन एंड एन प्लस वन स्क्वायर, इसको भूल जाओ, इसके साथ 2 को मल्टीप्लाई, बिटवीन 13 स्क्वायर एंड 14 स्क्वायर, इसको भूल जाओ, 13 के साथ 2 को मल्टीप्लाई करो। हाउ मेनी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर 26, हाउ मेनी नेचुरल नंबर्स 26, ठीक है, 26 नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर और 26 नेचुरल नंबर लाए बिटवीन टू स्क्वायर ऑफ टू कंसेक्यूटिव नंबर्स। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे 19 स्क्वायर एंड 20 के स्क्वायर के बीच में दो नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर देखूं, नंबर ऑफ नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर, दिस विल बी क्या होगा रितेश आंसर? नाइनटीन के स्क्वायर और 20 के स्क्वायर, फॉर्मूला लगाओ, मैंने क्या बोला, इसको भूल जाओ, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो, 19 स्क्वायर एंड 20 स्क्वायर, इसको 2 से मल्टीप्लाई करेगा 19 को, there lies 38 non-perfect square number or you can say natural number, is it okay? चलिए, so this is the property that you have to remember, you can see at page number 94, how many natural number, देखो उसने square number की बजाय natural number use किया है, formula same रहेगा, how many natural numbers lie between 100 square and 101 square? अगर सीधा आता है, सीधा पूछता है n स्क्वायर एंड n प्लस 1 का स्क्वायर, तब आपने इसको 2 से मल्टीप्लाई करके कह देना 2n, ठीक है? अगर पूछ रहा है 100 का स्क्वायर एंड 101 का स्क्वायर, तब आपने इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देना पहले नंबर को, दिस इज 200, देयर लाइज 200 नेचुरल नंबर और नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर बिटवीन, ठीक है? देन वी लर्न that how to write
square of a number as sum of two consecutive integers. जैसे मेरे पास 21 का स्क्वायर है, मुझे पता है इसका आंसर 441 है, मुझे इसको सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं एक, उसने पूछा सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर तो मैं लिख दूं 440 प्लस 1, दिस विल बी रॉन्ग, दीज आर नॉट कंसेक्यूटिव, और आई राइट 440 प्लस 400 प्लस 41, दिस इज अगेन रॉन्ग, दीज आर नॉट कंसेक्यूटिव. I want to write some. I want to write it as sum of two consecutive integers. So what will be the method? Method याद रखो, रट्टा नहीं लगाना. Method is जो भी ये number है, उसमें से एक बार minus करके one करके two से divide. Minus one, two से divide. और जो भी ये number है. जो भी ये नंबर है उसमें एक बार प्लस वन करके टू से डिवाइड, देखिए क्या बनता है, 441 माइनस वन ओवर टू, 440 ओवर टू, दिस इज 220, 441 प्लस वन ओवर टू, 440 ओवर टू, दिस इज 220, ठीक है. तो कौन से दो नंबर बन गए, 220 फर्स्ट नंबर एंड 221 सेकेंड नंबर. This is a way to write the square of a number as sum of two consecutive integers. One more question I'm taking of the same type. Suppose I have to write 51 का square. हाँ जी, first number कैसे आएगा रितेश? Fifty-one का square formula बोलो. 51 का स्क्वायर माइनस वन ओवर टू, ये बनेगा हमारे पास 2601 minus 1 over 2, that is 2600 over 2. First number is 1300. हाँ जी, आप बताओ सेकंड नंबर रितेश कैसे निकालेंगे, सेकंड नंबर कैसे निकालेंगे, फर्स्ट नंबर ये आया, इसमें से माइनस वन करके टू से डिवाइड, सेकंड नंबर, दो नंबर्स का सम लिखना है ना इसको, एक नंबर मैंने ढूंढ लिया, दूसरा नंबर कैसे ढूंढेंगे बेटे, तेरे को भूल क्यों जाता है, अभी तो करवाया, एक बार माइनस वन करके टू से डिवाइड, एक बार प्लस वन करके टू से डिवाइड, क्या करेंगे, 51 का स्क्वायर ओवर टू, दिस विल बी 2601 प्लस वन ओवर टू, 2602 ओवर टू, this is 1301. The two numbers कौन कौन से आ गए, one is 1300, another is 1301. इसका मतलब ये हुआ कि एवरी परफेक्ट स्क्वायर नंबर कैन बी रिटन एज सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर्स, एवरी परफेक्ट स्क्वायर कैन बी रिटन एज सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर, बट क्या इसका कन्वर्स ट्रू है, कन्वर्स का मतलब पेपर में आ सकता है, इसका आपके पास है पेज नंबर 95 पे, देखो ट्राई दिस में सेकंड, 95 पेज का ट्राई दिस का सेकंड है. Do you think that sum of two consecutive integers is always a perfect square? आप कोई दो consecutive integers लो. Suppose आपने एक लिया 8 और दूसरा लिया 9. आप इनको add करो 17. Is it a perfect square? Ending with 7. हमने क्या किया था? Ending with 7 is not a perfect square. इसका मतलब ये हुआ कि 8 plus 9, 17 not a perfect square.
इसका मतलब कन्वर्स ट्रू नहीं है, इसकी उल्टी बात ट्रू नहीं है। क्या मतलब कि अगर दो कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हों तो उनका सम जरूरी नहीं है परफेक्ट स्क्वायर है, बट अगर एक परफेक्ट स्क्वायर है उसको दो कंसेक्यूटिव इंटीजर्स का सम लिखा जा सकता है। ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर कैन बी रिटन एज सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर्स, बट सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर्स नॉट नेसेसरली अ परफेक्ट स्क्वायर, दिस इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर। पेपर में आ सकता है, गिव एन एग्जांपल टू शो दैट सम ऑफ टू कंसेक्यूटिव इंटीजर्स नीड नॉट बी ए परफेक्ट स्क्वायर, एग्जांपल इज इन फ्रंट ऑफ यू। Now then we learned that how to add the consecutive odd integers. How to add the consecutive odd integer? There are two integer, it will be two square, that is four. If I am having three consecutive only chahiye, three ke baad seven nahi, three ke baad five hi likhna chahiye. Three square, that is nine. If there are four consecutive integer, four square 16. If there are five consecutive odd integers, mind it please, five square. If there are suppose nine consecutive odd integer. 9 square 81. 9 consecutive integers ke case mein it will be 9 square 81. This is a way to add consecutive odd integers. Jitne integers hain utne number ka square will give you the answer of the sum. Theek hai, aapko ek ek ko add karne ki zarurat nahi hai, aap seedha inko kar doge so you will get the answer. Then we have discussed about Pythagorean triplet. Let us discuss Pythagorean triplet. Three members of Pythagorean triplets are m square minus 1, 2m, m square plus 1, where m is a positive integer, m square minus 1, 2m, and m square plus 1, m is a positive integer. Pythagorean triplet करवाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी, square and square roots में आगे भी हमने ये बात discuss की थी, last exercise में भी Pythagoras theorem थोड़ा सा मैंने बताया था। Pythagorean triplet का मतलब तीन member जो पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करते हैं। पाइथागोरस थ्योरम इज ऑलवेज इन 90 डिग्री राइट एंगल, 90 डिग्री की ऑपोजिट हाइपोटेन्यूज, जो नीचे बैठा है वो बेस, एंड जो खड़ा है ऐसे स्टैंडिंग पोजीशन में दैट इज परपेंडिकुलर। हाइपोटेन्यूज ऑलवेज द लॉन्गेस्ट साइड एंड इट इज ऑलवेज ऑपोजिट टू 90। पाइथागोरस सेज दैट हाइपोटेन्यूज स्क्वायर this is equal to perpendicular square plus base square. According to Pythagoras, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. ये Pythagoras का theorem है, और जो numbers इस चीज को satisfied करते हैं उसको हम बोलते हैं Pythagorean triplet. मान लो हमें एक triplet को check करना है कि वो Pythagorean triplet है या नहीं, ये we want to check whether it is a Pythagorean triplet or not. What we will do? सबसे पहले hypotenuse. Hypotenuse means longest, सबसे बड़ा, greatest. इसका square 81. उसके बाद जो दो smaller हैं, उनके squares को add करना है. 3 का square, 5 का square. This is 9 plus 25. इसका मतलब सबसे बड़ी side का जो square है, this is not equal to sum of the squares of the smaller sides. बड़ी साइड के स्क्वायर का आंसर 81 आया, छोटी दो साइड्स के स्क्वायर को जब हमने ऐड किया वो 34 आया। इसका मतलब दोनों इक्वल नहीं है, बड़ी साइड का स्क्वायर छोटी दो साइड्स के स्क्वायर्स के सम के इक्वल नहीं है। दिस इंप्लाइज 359 इज नॉट अ पाइथागोरियन ट्रिप्लेट, इज नॉट अ Pythagorean triplet. इसको हम Pythagorean triplet नहीं कह सकते क्योंकि
इसमें हमारे पास जो है बड़ी साइड का स्क्वायर इज नॉट इक्वल टू सम ऑफ अदर टू साइड्स, सो दिस इंप्लाइज इट इज नॉट ए पाइथागोरियन ट्रिपलेट। ठीक है बेटे, अब इस पे बेस्ड हम क्वेश्चंस करेंगे एक्सरसाइज 6.2। इसमें क्या है, इसमें हमें ये नहीं बोला गया कि जज करो कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं, इसमें हमें पाइथागोरियन ट्रिपलेट का एक मेंबर दिया हुआ है और बाकी के मेंबर सबने फाइंड करने हैं। लेट अस सी, देखें जरा फर्स्ट पार्ट, सेकंड का फर्स्ट पार्ट। वन मेंबर इज सिक्स, वी नो दैट इफ एम इज एन इंटीजर देन पाइथागोरियन ट्रिपलेट इज एम स्क्वायर माइनस वन टू एम एंड एम स्क्वायर प्लस वन, ये होता है पाइथागोरियन ट्रिपलेट विद इंटीजर एम। अब इन तीनों में से किसी एक की वैल्यू सिक्स होनी चाहिए, वन मेंबर इज सिक्स। अब जब आपने किसी एक को ये वैल्यू देनी है, आप ये सोच के वैल्यू दोगे कि सिक्स इनमें से किस वैल्यू का मल्टीपल है, इसके टेबल में आ रहा है, हमें इसका नहीं पता, इसका नहीं पता, बट हमें ये पता है कि ये टू का टेबल है, सिक्स टू का मल्टीपल है, तो हम इस सिक्स को टू एम के इक्वल रखते, सिक्स ओवर टू। सो द फर्स्ट मेंबर इज एम स्क्वेयर माइनस वन, टी स्क्वेयर माइनस वन, नाइन माइनस वन, दैट इज एट। सेकेंड मेंबर इज टू एम, टू इंटू थ्री, सिक्स। थर्ड मेंबर इज एम स्क्वेयर प्लस वन, दैट इज थ्री स्क्वेयर प्लस वन, नाइन प्लस वन, दैट इज टेन। सो क्या है आपके पास पाइथागोरियन ट्रिपलेट का आंसर, एट, सिक्स एंड टेन। दिस इज द पाइथागोरियन ट्रिपलेट यू आर हैविंग, एट, सिक्स एंड टेन। एक और कर लेते हैं, आई एम डूइंग फोर्थ पार्ट। वन मेंबर इज 18, 18 किसके इक्वल रख दें, 2m के, बिकॉज 18 इज मल्टीपल ऑफ 2, सो वी कैन राइट इट m इज इक्वल टू 18 ओवर 2 कम्स आउट टू बी 9। सो द फर्स्ट मेंबर इज m स्क्वायर माइनस 1, 9 स्क्वायर माइनस 1, 81 माइनस 1, दैट इज 8। सेकेंड मेंबर इज एम स्क्वेयर प्लस वन, नाइन स्क्वेयर प्लस वन, 81 प्लस वन, दैट इज 82। थर्ड मेंबर इज 2m, 2 इंटू 9, दैट इज 82। सो द ट्रिपलेट कम्स आउट टू बी 80, 82। दिस इज द वे टू राइट पाइथागोरियन ट्रिपलेट। अब एक चीज और, नेक्स्ट जो हम कॉन्सेप्ट फिल करने जा रहे हैं, हमने ये सीखा कि अगर 9 का स्क्वायर 81 है तब 81 का स्क्वायर रूट 9 होगा, स्क्वायर शिफ्ट्स ऑन अनदर साइड बिकम स्क्वायर रूट। अब कोई मुझे कोई एक ऐसा नंबर और बता सकते हो जिसका स्क्वायर 81 हो, एनीवन, कैन यू टेल मी अ नंबर एक्सेप्ट 9 whose square is 81? Let me ask from Viran. Viran, can you tell me number whose square is 81 except 9? 9 को छोड़ के कौन ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर 81 है? Jayant, Jayant, can you? Jabu ji, Japuji, unmute yourself. Can you tell me the number whose square is 81? Japuji? Japuji, Somil is not there. You please do send me the attendance. Japuji, am I audible? Japuji, please give the reaction. Okay, ma'am. Okay. Chalo, Japuji, you tell. Do you know any number whose square is 81? 9 को छोड़ के
मैम थ्री को जब 4 बार मल्टीप्लाई करेंगे आई एम आस्किंग स्क्वायर, नॉट 4 बार 5 बार, 2 बार। 9 का स्क्वायर मैम नो, देखिए -9, -9 का स्क्वायर भी तो 81 ही होता है, जबकि एग्री। यस मैम, तो इसका मतलब यस स्क्वायर रूट ऑफ 81 इज -9 आल्सो। दैट यस मींस व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट स्क्वायर रूट देयर आर टू आंसर्स, स्क्वायर रूट ऑफ 16 इट इज प्लस माइनस 4, स्क्वायर रूट ऑफ 9 इट इज प्लस माइनस 3, स्क्वायर रूट ऑफ 25 दिस इज प्लस माइनस 5। But in our syllabus, we will consider only the positive square root of number. हम negative केवल 1 mark में आ जाता है कि square root of 81 values आती हैं 9, value आती है -9, then आता है +-9. So this option is correct. दोनों पे आपने टिक करके आना। Otherwise, when we will calculate the square root, we will consider only the positive value of the square root. अब देखो जब हम स्क्वायर रूट की बात करते हैं, हमने कहा 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4, स्क्वायर रूट ऑफ 4 इज 2, 3 का स्क्वायर 9, स्क्वायर रूट ऑफ 9 इज 3, 4 का स्क्वायर 16, स्क्वायर रूट ऑफ 16 इज 4। ये किया हमने। अब क्या होता है कि आपको पता है कि स्क्वायर रूट का मतलब कि जब हम सेम सेम नंबर को मल्टीप्लाई करें हमारे पास आंसर है। स्क्वायर रूट हम निकालना सीखेंगे, वी डिड सो मेनी मेथड्स, वन इज द प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, देन लॉन्ग डिवीजन मेथड, सक्सेसिव सब्ट्रैक्शन मेथड टू फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ ए नंबर। बिना स्क्वायर रूट निकाले हम कैसे जज करेंगे कि इस नंबर के स्क्वायर रूट के एंड में कौन सा डिजिट आएगा, जैसे कि ये है 980। मुझे नहीं पता इसके स्क्वायर रूट का आंसर क्या है, बट आई कैन टेल कि इसके स्क्वायर रूट के एंड वाला डिजिट, जो वंस डिजिट जिसको हम बोलते हैं, वो क्या होगा। देखो ध्यान से, ये 1 है ना। यू थिंक अपॉन ए नंबर, थिंक अबाउट ए नंबर जिसको अपने साथ मल्टीप्लाई करके पीछे 1 आता हो। एक तो 1 है, 1 × 1 = 1। अनदर नंबर इज 9, 9 × 9 = 81, पीछे 1 आया। तो इसका मतलब इसके स्क्वायर रूट का वंस डिजिट आइदर 1 or 1। इसी तरह से लेट अस टेक वन मोर पार्ट, आई एम टेकिंग द सेकंड पार्ट, 9899856। लास्ट में 6 है, सो यू थिंक अबाउट नंबर्स जिनको से अपने से मल्टीप्लाई करके हमारे पास पीछे 6 आता। एक तो हुआ 4, 4 × 4 = 16, लास्ट में 6 आया। और बताओ रितेश, कोई नंबर जिसको अपने आप से मल्टीप्लाई करके पीछे 6 आए? 6 × 6 = 36, शाबाश। इसके पीछे भी 6 है, तो इसका मतलब इसके स्क्वायर रूट का वन डिजिट जो है आइदर 4 or 6। वन डिजिट ऑफ द स्क्वायर रूट ऑफ 9895 इज आइदर 4 or 6। दिस इज द वे कि आप बिना कैलकुलेट किए स्क्वायर रूट को ये जान सकते हो कि हमारे स्क्वायर रूट के आंसर का लास्ट डिजिट ओनली, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द होल आंसर, लास्ट डिजिट जो है वो क्या होगा। जैसे कि यहाँ पे 1 और 9 है, हमने मल्टीप्लाई करके देखा सिमिलरली। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द मेथड्स ऑफ फाइंडिंग आउट द स्क्वायर रूट। फर्स्ट मेथड आई एम गोइंग टू डिस्कस इज सक्सेसिव सब्ट्रैक्शन। सक्सेसिव सब्ट्रैक्शन से हम स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करते हैं। मान लो वी वांट टू फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ 144 विद सक्सेसिव सब्ट्रैक्शन। सक्सेसिव सब्ट्रैक्शन मींस लगातार सब्ट्रैक्ट करते रहना। किसको? ऑड नंबर्स को। देखो 144 में से फर्स्ट थिंग यू सब्ट्रैक्ट 1,
143 में से 3 140 में से 5 135 में से 7 128 में से 9 119 में से 11 108 में से 13 95 में से 15 80 में से 17 63 में से 19 44 में से 23 में से 23 You keep on doing until you are not getting zero. We are getting zero. Finally, we are getting zero. So we have to see that in which step we are finding it zero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. इसका मतलब square root of 144 is. So this is all about for today's lecture. We continue tomorrow. Till then, take care. Bye bye.